Sí. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار محترم ومكرم حاضرین مجلس بزرگو دوستو اسلامی بھائیو عزیز طلبہ اللہ کے فضل و کرم سے امام ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ کی عقیدے کے موضوع پر لکھی گئی ایک مایاناز کتاب جو عقیدت الرازیین کے نام سے معروف و مشہور ہے اور جسے بعض علماء نے اصل السنہ و اعتقاد الدین کا نام دیا ہے اس کے چھٹے درس کے لیے آج ہم یہاں حاضر ہیں اس سے پہلے گزشتہ درس میں الایمان بالیوم الآخر کے تعلق سے عذاب قبر کی بحث چل رہی تھی اور اس میں ہم نے تفصیل کے ساتھ پڑھا تھا کہ عذاب قبر برحق ہے انشاءاللہ آج کے درس میں اس کے بعد سے پڑھنا شروع کریں گے اور جہاں تک اس مختصر وقت میں ممکن ہو سکے اس کی شرح کی کوشش کی جائے گی ایک ایک جملہ کر کے پڑھیں اور پھر اس کی انشاءاللہ شرح پیش کی جائے گی بسم اللہ الرحمن الرحیم غفر الله لنا ولشيخنا ولوالدينا وللمسلمين قال المؤلف رحمه الله رحمة واسعة ومنكر ونكير حق بارك الله فيكم امام ابن ابي حاتم الرازي رحمه الله عذاب قبر کا تذکرہ کرنے کے بعد بیان کرتے ہیں کہ منکر و نکیر یہ بھی برحق ہیں منکر و نکیر کا اقرار کرنا اہل سنت و جماعت کے اہم اصول میں سے ہے اہل سنت و جماعت اس کا انکار نہیں کرتے اس کا بھی تعلق غیب کے ساتھ ہے یہاں پر مصنف کس سیاق میں اس عقیدے کو بیان کر رہے ہیں الایمان بالیوم الآخر کے سیاق میں اس سے پہلے والا جملہ کیا ہے وعذاب القبر حق اور اس کے بعد والا جملہ کیا ہے والکرام الکاتبون حق والبعث بعد الموت حق تو عذاب القبر کا تذکرہ اس سے پہلے والے جملے میں اور اس کے بعد والے جملے میں بعد الموت کا تذکرہ یہ پورا سیاق کس بات کی دلیل ہے کہ یہ الایمان بالیوم الاخر کے تعلق سے یہاں پر تذکرہ ہو رہا ہے لیکن اگر غور سے دیکھا جائے تو اس میں الایمان بالملائکہ کی بحث بھی داخل ہو گئی تو جس طرح عذاب قبر کے تعلق سے ہمیں عقیدہ رکھنا ہے کہ یہ برحق ہے قیامت کے دن کے تعلق سے عقیدہ رکھنا ہے کہ یہ برحق ہے اسی طرح فرشتوں کے بارے میں بھی ہمیں ایمان لانا ضروری ہے کہ اس تعلق سے کتاب و سنت کے اندر جو بھی اللہ رب العالمین نے یا اس کے رسول نے ہمیں خبر دی ہے وہ برکت ہیں اور اس کے متعلق ہمارا ایمان ہونا ضروری ہے چنانچہ منکر و نکیر کے تعلق سے رسول
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کے اندر تفصیل واری ہوئی ہے کہ جب ایک مردے کو دفن کیا جاتا ہے تو چاہے وہ مسلم ہو یا کافر ہو, دو فرشتے اس کے پاس آتے ہیں اور پھر اسے بیٹھاتے ہیں اور سوال و جواب کا سلسلہ شروع ہوتا ہے. اس سے سوال کرتے ہیں, من ربک وما دینک ومن نبیک, تمہارا رب کون ہے, تمہارا دین کیا ہے, تمہارے نبی کون ہے. تو یہ سوال و جواب کرنے والے یہ دو فرشتے, ان کا نام کیا ہے؟ منکر اور نکیر. اکثر و بیشتر احادیث کے اندر اس واقعے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بیان کیا ہے تو اکثر و بیشتر احادیث کے اندر منکر و نکیر کا لفظ نہیں آیا. اکثر و بیشتر احادیث کے اندر ملکان کا لفظ آیا ہوا ہے. اکثر و بیشتر احادیث کے اندر یہ دو فرشتے آتے ہیں, دو فرشتے آتے ہیں, صرف یہ عموم کے ساتھ بیان کیا گیا ہے, نام کی تخصیص کے ساتھ کہ ان کا نام منکر و نکیر ہے, اکثر و بیشتر احادیث میں ایسا نہیں آیا ہے. چنانچہ صحیح بخاری کے اندر انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں ہے, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, ان العبد اذا وضع في قبره وتولى عنه اصحابه وانه لا يسمع قرع نعالهم اتاه ملکان اتاه ملکان. یہ پھر اس کے پاس دو فرشتے آتے ہیں, فیقعدانی, اور پھر وہ دونوں اس مردے کو بیٹھاتے ہیں. تو صحیح بخاری کی اس روایت میں فرشتوں کا نام مذکور نہیں ہے بلکہ ملکان کا لفظ اللہ کے رسول نے استعمال کیا کہ دو فرشتے آتے ہیں. ان دو فرشتوں کا نام حسن سند سے امام ترمذی نے اپنی جامع کے اندر بیان کیا ہے. چنانچہ جامع ترمذی کے اندر ان دو فرشتوں کا نام وارد ہے کہ یہ منکر اور نکیر ہیں. چونکہ یہ سند حسن درجے کی ہے اس لیے ہمیں یہ ایمان رکھنا ضروری ہے کہ ان دو فرشتوں کا نام کیا ہے, منکر و نکیر ہے. منکر و نکیر کا یہی ضد معروف ہے, منکر کاف کے فتحے کے ساتھ, منکر کاف کے فتحے کے ساتھ. البتہ بعض علماء نے اسے منکر پڑھا ہے کاف کے کسرے کے ساتھ, جیسے کہ شیخ بکر بن عبداللہ ابو زید رحمہ اللہ نے اسے منکر پڑھا ہے. اسی طرح تاج العروس کے اندر کہا ہے کہ یہ محسن کے وزن پر ہے. محسن میں عین کلمہ کیا ہے, اس پر کسرہ ہے. محسن کے وزن پر کیا ہوگا, منکر یا منکر ہوگا, منکر. تو اس طرح بعض علماء نے اسے منکر پڑھا ہے, یہاں تک کہ شاید بکر بن عبداللہ ابو زید رحمہ اللہ نے کہا ہے کہ اکثر و بیشتر لوگوں کے ہاں یہ منکر معروف ہے جو کہ حقیقت کے خلاف ہے, یہ اصل میں منکر ہے. لیکن راجح یہی معلوم ہوتا ہے کہ یہ منکر ہی ہے, منکر نہیں ہے. راجح یہی معلوم ہوتا ہے کہ یہ منکر ہے, منکر نہیں ہے. بلکہ امام سیوطی رحمہ اللہ نے اس بارے میں اتفاق نقل کیا ہے علماء کا کہ یہ کاف کے فتحے کے ساتھ منکر ہے, کاف کے کسرے کے ساتھ منکر نہیں. چنانچہ فرماتے ہیں, وَغَبْدُ مُنْكَرٍ بِفَتْحِ كَافِي, وَغَبْدُ مُنْكَرٍ بِفَتْحِ كَافِي فَلَسْتُ أَدْرِي فِيهِ مِنْ خِلَافِي, وَغَبْدُ مُنْكَرٍ بِفَتْحِ كَافِي فَلَسْتُ أَدْرِي فِيهِ مِنْ خِلَافِي. کہ لفظ منکر کا صحیح ضبط کام کے فتحے کے ساتھ ہے اور اس مسئلے میں کسی اختلاف کا مجھے کوئی علم نہیں ہے. یعنی انہوں نے کیا اتفاق نقل کیا ہے کہ اس کا صحیح ضبط منکر ہے. اسی طرح ابن حجر الحیتمی رحمہ اللہ نے, یہ حافظ ابن حجر نہیں ہے, ایک دوسرے عالم ہے, ابن حجر الحیتمی, تو الفتاوی الحدیثیہ کے اندر اس مسئلے کے تعلق سے فرماتے ہیں
بفتح الكاف اتفاقا بفتح الكاف اتفاقا کہ بالاتفاق یہ کاف کے فتحے کے ساتھ ہے کسرے کے ساتھ نہیں ہے, لیکن جیسے کہ ابھی ذکر کیا گیا کہ بعض علماء نے کسرے کے ساتھ بھی پڑھا ہے, تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس میں اختلاف اگر ذکر بھی کیا جائے تو بہت ہی شاذ و نادر اختلاف ہے. اکثر علماء کا یہی معقول رہا ہے کہ اسے کاف کے فتحے کے ساتھ پڑھتے ہیں, منکر منکر نہیں. بعض علماء نے ان دو فرشتوں کا نام منکر و نکیر کے علاوہ دوسرا بھی بیان کیا ہے. چنانچہ علماء شافعیہ میں سے ایک عالم دین ہے ابن یونس کے نام سے معروف ہے, یہ فرماتے ہیں کہ ان دو فرشتوں کا نام مبشر اور بشیر ہے, منکر و نکیر نہیں بلکہ کیا ہے, مبشر و بشیر. لیکن اس نام کے لیے کوئی دلیل ہمیں نہیں ملتی, اس نام کے لیے ہمیں کوئی دلیل نہیں ملتی, لہذا بلا دلیل اس قول کو قبول کرنا ممکن نہیں ہے. حقیقت میں منکر و نکیر یہ جو نام ہے اس کا انکار معتزلہ کے علاوہ کسی نے نہیں کیا, اہل سنت میں سے کسی نے انکار نہیں کیا اس کا. اور اس سے پہلے کہا گیا ہے کہ معتزلہ بالعموم عذاب قبر کا ہی انکار کرتے ہیں, وہ اس چیز کو ثابت ہی نہیں مانتے, تو ظاہر سی بات ہے کہ ان کے یہاں اس کا تصور نہیں ہے. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ امام اہل السنہ فرماتے ہیں, ان کا قول ہے وَنُؤْمِنُ بِعَذَابِ الْقَبْرِ وَبِمُنْكَرٍ وَنَكِيرٍ. امام احمد بن حنبل رحمہ اللہ فرماتے ہیں نؤمنو بعذاب القبر وبمنکر ونکیر, کہ ہم عذاب القبر پر بھی ایمان لاتے ہیں اور منکر و نکیر پر بھی ایمان لاتے ہیں. تو یہی سلف کا عقیدہ رہا ہے, یہی سلف کا عقیدہ رہا ہے کہ وہ منکر و نکیر پر ایمان رکھتے ہیں. چنانچہ یہاں پر امام ابن ابی حاتم الرازی رحمہ اللہ اپنے والد محترم ابو حاتم الرازی اور ابو زرعا الرازی رحمہ اللہ سے نقل کرتے ہیں کہ اس زمانے کے تمام علماء کا یہ عقیدہ تھا کہ وہ منکر و نکیر کو برحق سمجھتے ہیں اور اسی کے مطابق اپنا عقیدہ رکھتے ہیں. آگے بڑھیں. والکرام الکاتبون حق والکرام بکسر الکاف والکرام الکاتبون حق. آگے مصنف فرماتے ہیں کہ کرام کرام الکاتبین یہ بھی برحق ہے, الکرام الکاتبون ان پر ایمان لانا بھی برحق ہے اور واجب ہے. اس کا تذکرہ اور اس کا تعلق الایمان بالبعث بعد الموت سے ہے. پھر یہاں پر الایمان بالبعث بعد الموت کے سیاق میں مسلم نے اسے کیوں ذکر کیا بتائیں؟ چنانچہ یہ کرام کاتبین جو کچھ لکھتے ہیں قیامت کے دن پیش کیا جائے گا, دکھایا جائے گا. تو یہ ہے تعلق الایمان بالبعث بعد الموت سے, واضح تعلق. اس وجہ سے مصنف نے اسے الایمان بالبعث بعد الموت کے سیاق میں ذکر کیا ہے کہ یہ کرام کاتبین جو کچھ لکھتے ہیں یہ ہمیں اللہ رب العالمین کے سامنے جب پیشی ہوگی تو یہ سب کچھ نظر آ جائے گا. جو کچھ ہم اس دنیا میں عمل کرتے ہیں کرام کاتبین نوٹ کرتے رہتے ہیں. تو اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے کہ یہ بھی برکت ہے, کیونکہ اس کا تذکرہ خود اللہ رب العالمین نے قرآن کریم کے اندر کیا ہے. چنانچہ اللہ رب العالمین کا ارشاد ہے سورۃ الانفطار کے اندر کہ وَمَن كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ, کہ وَمَن كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ, یہ کرام کاتبین جو کچھ تم عمل کرتے ہو اسے جانتے ہیں. تو ان کا کام کیا ہے؟ اللہ رب العالمین نے ان کی دو صفت بیان کی. پہلی صفت کرام کی کہ یہ فرشتے بڑے معزز ہیں, بڑے مکرم ہیں,
और किराम के अंदर दो मानी की नफी मौजूद है। एक है कि इनके अंदर बुराई नहीं पाई जाती और दूसरी इनके यहां जुल्म सितम नहीं है, ये किसी बंदे पर जुल्म करते हुए कोई ऐसी चीज नोट नहीं करते जो उसने किया ही नहीं है। चुनांचे कयामत के दिन एक ऐसे शख्स को लाया जाएगा जिसे लगेगा कि मैंने जिंदगी में कोई नहीं की, नहीं की है, मैंने सिर्फ जिंदगी भर गुनाह ही किया। अल्लाह रब्बुल आलमीन उसके सामने गुनाहों के 99 रजिस्टर फैला देगा और एक एक रजिस्टर की हालत यह होगी कि जहां तक निगाह जाए वो एक रजिस्टर नजर आएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस बंदे से पूछेगा कि क्या किरामत तालिबीन ने जो बंदों के आमाल लिखने वाले फरिश्ते थे उन्होंने क्या तुम्हारे ऊपर कोई जुल्म कर दिया, कहीं ऐसा तो नहीं कि तुमने कोई गुनाह नहीं किया और तुम्हारे रजिस्टर में उसे दर्ज कर दिया है? तो बंदा क्या कहेगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ऐसी बात नहीं है, उन्होंने कोई जुल्म नहीं किया है। तो ये फरिश्ते जो बंदों के आमाल दर्ज करते रहते हैं ये दर्रा बराबर किसी बंदे पर जुल्म नहीं करते। चुनांचे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें किस नाम से मौसूफ किया है, किराम के नाम से, और किराम ये जुल्म के ऑपोजिट है, बराक्स है। अगर कोई जालिम हो तो उसे किराम नहीं कहा जाता। और दूसरी सिफत अल्लाह ने क्या बयान की, कातिबीन की, कि ये लिखते रहते हैं जो कुछ बंदे अमल करते हैं उन अमाल को ये लिखते रहते हैं। क्या इन्हें गैब का इल्म है? गैब का इल्म किसके पास है? अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास है। बहुत सारे आमाल इंसान दिल में उसकी नियत करता है, यानी जिनका ताल्लुक दिल से है। इमाम मोहम्मद बिन अब्दुल वहाब रहमहुल्लाह ने अल-उसूलुस-सलाता के अंदर दिल से ताल्लुक रखने वाले 14 आमाल का तज़किरा किया है। तो दिल के साथ बहुत सारे आमाल का ताल्लुक है। जब तक आदा व जवारे से बंदा अमल ना कर ले, जब तक उसका ताल्लुक दिल से है, क्या किसी को पता चल सकता? इन्नहु अलीमुन बिज़ाति सुदूर। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बारे में फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन दिलों के हालात को भी जानता है। अगर किसी इंसान के दिल में कोई बात खटकती है तो अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे भी जानता है। अल्लाह यअलमु मा खलक़ा वहुवल लतीफुल खबीर। जिस अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें पैदा किया है क्या हमारे बारे में नहीं जानेगा? जाहिर सी बात है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन को हर चीज का इल्म है। अब सवाल पैदा होता है कि अल्लाह के सिवा कोई आलिमुल गैब नहीं, तो ये फरिश्ते जो आप दिल में सोचते हैं चाहे अच्छा हो या बुरा हो, या दिल के जो अमल हैं, मोमिन बंदों से मोहब्बत करना, अल्लाह और उसके रसूल से मोहब्बत करना, अल्लाह के लिए दोस्ती, अल्लाह के लिए दुश्मनी, इन सब का ताल्लुक किसके साथ है? दिल के साथ है। किसी दूसरे को पता चल सकता है? इन फरिश्तों को पता चलता है नहीं चलता है? बताए इन फरिश्तों को जो बंदों के आमाल लिखते रहते हैं ये दिल के अंदर की जो बातें हैं इनको पता चलता है नहीं चलता? इन चीजों को नोट करते नहीं करते, लिखते नहीं लिखते? क्या ख्याल है? करते हैं जी आप लोग? कमाई नहीं करते हैं। अहले सुन्नत के दरमियान इख्तलाफ हो गया तो सोचे कि अकीदे के ये मसाइल हैं और तलबा इल्म की अगर ये हालत हो तो आवाम के बारे में आप क्या ख्याल करते हैं? उन्हें इन मसाइल की जानकारी होगी? हालांकि इन मसाइल को बयान करना और इनके ताल्लुक से इल्म रखना ये बुनियादी जरूरत है यानी दूसरे बहुत सारे उलूम से पहले इन उलूम को जब्त करने की जरूरत है। इस बारे में अहले सुन्नत के बारे में कोई इख्तलाफ नहीं है, गरचे आप लोग इख्तलाफ करें इसका कोई असर नहीं होगा। शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह से पूछा गया मजमूउल फतावा के अंदर 4वीं जिल्द में और 5वीं जिल्द में शेखुल इस्लाम ने इस ताल्लुक से बहस की है कि जो बंदे दिल में सोचते हैं चाहे अच्छाई हो या बुराई हो इस ताल्लुक से भी इन फरिश्तों को जानकारी होती है।
और अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें खबर करता है, अल्लाह रब्बुल आलमीन उन्हें खबर करता है। इसलिए ये मुमकिन नहीं है कि कोई बंदा दिल में बुरा सोचे और उसके ताल्लुक से फरिश्ते गलत लिख दे या नेकी के बारे में सोचे और गुनाह लिख दे, ये मुमकिन नहीं है। बल्कि अल्लाह रब्बुल आलमीन फरिश्तों को खबर करता है और जो कुछ बंदे ने, चाहे उसका ताल्लुक आला हो जवारे से हो, चाहे उसका ताल्लुक दिल से हो, सब कुछ फरिश्ते नोट करते रहते हैं, सब कुछ फरिश्ते नोट करते रहते हैं। फरिश्तों के लिए मुश्किल है जानना। शैतान के बारे में अल्लाह ने क्या, अल्लाह के रसूल ने क्या कहा, इन शैतान यजरी मिन अल-इंसान मजरा दम, कि शैतान इंसान के खून के रगों के अंदर दौड़ते रहता है। जब शैतान के पास ये ताकत हो सकती है तो फरिश्तों के पास ताकत नहीं हो सकती, उससे ज्यादा ताकत हो सकती है, तो ये कोई बड़ी नहीं है। चुनांचे शेख इस्लाम इब्न तैमिया रहमहुल्लाह ने इमाम सुफयान इब्न उयैना रहमहुल्लाह, जो के दूसरी सदी हिजरी के आलिम हैं, कब वफात हुई है, सन 198 में दूसरी सदी हिजरी के, उनका अथर नकल किया जवाब देते हुए कि इमाम सुफयान इब्न उयैना रहमहुल्लाह फरमाते हैं, जब बंदा कोई नेकी का इरादा करता है तो फरिश्ते उसकी खुशबू सूंघते हैं, और जब कोई बुराई का इरादा करता है तो फरिश्ते उसकी बदबू सूंघते हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों को ताकत दी है कि उसकी खुशबू और बदबू को सूंघते हैं। इसलिए सही कौल और कौल मुआकिदन एक ही कौल यही है कि फरिश्ते दिल के आमाल को भी लिखते हैं, जिस तरह आबा व जवारे के आमाल को लिखते हैं। शेख इब्न बाज रहमहुल्लाह से सवाल किया गया इस वक्त इस अमल के ताल्लुक से, इस मसले के ताल्लुक से, तो उन्होंने बर्जस्ता जवाब दिया कि सब कुछ नोट करते रहते हैं फरिश्ते, कुछ भी नहीं छोड़ते। तो यही अहले सुन्नत व जमात का अकीदा। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरिश्तों को ये ताकत दी है कि लौहे महफूज के अंदर बंदों के हर आमाल लिखे हुए हैं, जो कुछ बंदा करने वाला है अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमीन और आसमान की पैदाइश से 50,000 साल पहले सब कुछ लौहे महफूज के अंदर लिख दिया है। चुनांचे अल्लाह रब्बुल आलमीन का इरशाद है, हाज़ा किताबुना यंतिकु अलैकुम बिलहक इन्ना कुन्ना नस्तनसिखु मा कुन्तुम तअमलून, इन्ना कुन्ना नस्तनसिखु मा कुन्तुम तअमलून, जो कुछ तुम अमल करते थे हम उन तमाम आमाल को असल कॉपी से नस्ख कर रहे थे, कॉपी कर रहे थे, नकल कर रहे थे। इस्तिनसाख कहते हैं कोई असल कॉपी हो उससे कोई नकल करे, उसको क्या कहते हैं अरबी में, इस्तिनसाख कहते हैं, नस्ख कहते हैं, नस्ख लस्ख जानते हैं ना, कंप्यूटर की इस्तेमाल कॉपी पेस्ट करना, तो ये है नस्ख इसका मान। अल्लाह ताला ने क्या कहा फरिश्तों के बारे में, इन्ना कुन्ना नस्तन से हो मा कुन्तुम तअमलून, तो वहां से अगर फरिश्ते नोट करें तो गलती का इम्कान है। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमीन और आसमान की पैदाइश से 50,000 साल पहले लौह महफूज के अंदर सब कुछ लिख दिया, इसलिए गलती का कोई इम्कान नहीं है। इसी को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरह काफ के अंदर बयान किया है, इन ولكم أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال بعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. تو یہ کس کے بارے میں ہے؟ یہ برا سیاق کس کے بارے میں ہے؟ انہی کرامن کاتبین کے بارے میں، انہی کرامن کاتبین کے بارے میں کہ یہ ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد، زبان سے کوئی بات نکلتی ہے تو یہ نوٹ کرتے رہتے ہیں۔ وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، وَنَحْنُ سے کیا مراد ہے؟ جی پھر پڑھو آیت کو، کیا ہے شروع آیت؟ نَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْ حَبْلِ الْوَرِيدِ، اس سے پہلے وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ وَنَعْلَمُ مَا توسوس به نفسه ولقد خلقنا الانسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن اقرب اليه من حبل الوريد اذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال بعيد ما يلفظ من قول الا لديه رقيب عتيد
सवाल है कि वनहनु अक्रब इलैहि मिन हब्लिल वरीद, इसमें नहनु से क्या मुराद है, कौन मुराद है? अल्लाह रब्बुल आलमीन मुराद है, फरिश्ते मुराद है, यही पे इख्तलाफ हो गया। हकीकत में इस आयत की दो तफसीर की गई है, वनहनु अक्रब इलैहि मिन हब्लिल वरीद, इसकी दो तफसीर की गई है। पहली तफसीर है कि इससे अल्लाह रब्बुल आलमीन का इल्म और उसकी कुदरत मुराद है, अल्लाह रब्बुल आलमीन का इल्म और उसकी कुदरत मुराद है। वनहनु अक्रब इलैहि यानी इल्मुल्लाह व कुदरतुहु, अल्लाह रब्बुल आलमीन का इल्म और उसकी कुदरत तुम्हारे रगे जान से भी ज्यादा करीब है। चुनाचे तफसीर राज़ी के अंदर, तफसीर तालबी के अंदर, तफसीर ज़मख़शरी के अंदर, तफसीर नसफी के अंदर आपको यह तफसीर मिलेगी, और ये तमाम के तमाम तफसीरें किनकी तफसीरें हैं जी? इन तमाम तफसीरों में मुअतज़िला का अकर है, ये अहले सुन्नत व जमात के अकीदे पर नहीं थे। दूसरी तफसीर इसकी यह है कि इससे मुराद फरिश्ते हैं, इससे मुराद क्या है, फरिश्ते हैं, इससे मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन का इल्म और उसकी कुदरत नहीं है, बल्कि इससे मुराद क्या है, फरिश्ते हैं। चुनांचे हाफिज इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह तफसीर इब्ने कसीर के अंदर फरमाते हैं وقوله ونحن اقرب اليه من حبل الوريد يعني ملائكته تعالى اقرب الى الانسان من حبل وريده اليه। सुना आपने सलबी तफसीर हाफिज़ इब्ने कसीर रहमहुल्लाह अल्लामा इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह के शागिर्द रशीद। अगर कहा जाए कि तफसीर बिलमहतूर में सबसे मुहज्जब तफसीर कौन सी है तो तफसीर इब्ने कसीर अला इतलाक हाफिज इब्ने कसीर रहमहुल्लाह इस आयत की तफसीर में क्या फरमाते हैं, قوله تعالى ونحن اقرب اليه من حبل الوريد يعني ملائكته تعالى اقرب الى الانسان من حبل وريده اليه, यानी इस आयत से मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन के फरिश्ते हैं जो इंसान के शहे रग से भी ज्यादा करीब है। शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह ने मजमूअल फतावा की पांचवी और छठी जिल्द में इसी तरह शरहुल हदीथ नुज़ूल के अंदर इस मसले को तफसील के साथ बयान किया है और जबरदस्त तरीके से उन लोगों के मजहब पर रद्द किया है जो कहते हैं कि इससे मुराद फरिश्ते नहीं है, जो कहते हैं कि इससे मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन है, उसका इल्म उसकी कुदरत मुराद है। शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्ने तैमिया रहमहुल्लाह ने जबरदस्त तरीके से इन पर रद्द किया है और मुतअद्दी दलाइल से कि ये मजहब सही नहीं है, आयत की ये तफसीर सही नहीं है। इसी तरह उनके शागिर्द रशीद इमाम इब्ने कय्यिम रहिमहुल्लाह ने जैसे कि मौसनी ने मुख्तसर सवाइद उल मुरसला के अंदर जिक्र किया है, अगर इस मसले को पढ़ना चाहे तो मुख्तसर सवाइद उल मुरसला पढ़ लें मौसनी रहिमहुल्लाह की, जो कि इमाम इब्ने कय्यिम रहिमहुल्लाह की सवाइद उल मुरसला का क्या है, इख्तिसार है। तो इसके अंदर पढ़े दलाइल का अंबार लगा दिया उन्होंने, बहुत ही नफीस बहस की है और साबित किया है कि यहां पर इस आयत में वनहनु अक्रब इलैहि मिन हब्लिल वरीद से मुराद क्या है, फरिश्ते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन का इल्म या उसकी कुदरत मुराद नहीं है। यह सलफ के हम आरूप रहा है और बहुत सारे तलबा इल्म को आप पाएंगे कि इससे वाकिफ नहीं है, उसकी वजह क्या है, क्योंकि हम सलफ की तफसीर की तरफ रुजू नहीं करते, लोगों की सुनी सुनाई बातों पर एतमाद कर लेते हैं, इसलिए जरूरत है कि सलफ की तफसीर की तरफ रुजू क्या करें, खुसूसन जो अकायद के मसले में मुत्तफ़िक अलैह उलमा है जिनके अकीदे में कहीं कोई लोच नहीं है, बिगाड़ नहीं है, जैसे कि शेखुल इस्लाम अल्लामा इब्ने तैमिया रहिमहुल्लाह है, अल्लामा इब्ने क़य्यिम रहिमहुल्लाह है, हाफिज़ इब्ने कसीर रहिमहुल्लाह, इन उलमा की तरफ रुजू करें इस तरह के मसाइल के लिए। उस्ताद मोहतरम
शेख इब्राहिम बिन आमिर अर-रुहैली हफिज़हुल्लाह ने जब हमें ये मसला पढ़ाया तो तफसील के साथ उन तमाम दलाइल का रद्द किया और दलाइल से साबित किया कि इससे मुराद फरिश्ते ही हैं। थोड़ा सियाक किसी पर दलालत करता है, इज यतलक्कल मुतलक्किया अनिल यमीन व अनिल शमाल क़ईद, क्या इस बारे में कोई शुबहा है कि इससे मुराद फरिश्ते हैं? इज यतलक्कल मुतलक्किया अनिल यमीन व अनिल शमाल क़ईद, ये दो तलक्की करने वाले तलक्की करते हैं, एक दाएं और एक बाएं बैठा हुआ, तो क्या इससे मुराद फरिश्तों के अलावा कोई हो सकता है? अब लफ्ज़े इल्म का ताल्लुक किससे है? इज यतलक्कल मुतलक्किया अल्लाह तआला ने कहा ना, इसका ताल्लुक किससे है? वला नाक़रबु इलैहि हब्लिल वरीद से है, इसका ताल्लुक आगे के जुमले से है, लफ्ज़े इज का ताल्लुक आगे के जुमले से, और पूरा सियाक इस बात की इस बात की दलालत करता है कि इससे मुराद फरिश्ते हैं, इससे मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन नहीं है। बाद लोग कहते हैं कि आयत का शुरू का हिस्सा अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, शुरू का हिस्सा क्या है? वलकद खलकनल इंसाना वनअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सु, इससे मुराद क्या है? वलकद खलकनल इंसान वनअलमु मा तुवस्विसु बिही नफ्सु, इससे मुराद तो अल्लाह रब्बुल आलमीन है ना, तो कह रहे जब इससे मुराद अल्लाह रब्बुल आलमीन है तो उसके बाद होगा हिस्सा भी अल्लाह रब्बुल आलमीन के ताल्लुक से होगा। शेख इब्न उसैमीन रहमहुल्लाह इसका जवाब देते हुए कहते हैं कि ये आयत बिल्कुल एक दूसरी आयत की तरह है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कहा, ला तुहर्रिक बि लिसानका लितअजल बि इन अलैना जमअहु व कुरआना, इन अलैना जमअहु व कुरआना, अलैना में कुरआन है अल्लाह रब्बुल आलमीन, यहां तक अल्लाह रब्बुल आलमीन के बारे में, लेकिन आगे का हिस्सा उसी जमा के सेगे के साथ जिस तरह वह नहनु अक़रबु ये जमा के सेगे के साथ आया है उसी तरह यहां भी फ़ाइदा क़रअनाहु फ़त्तबिअ क़ुरआना, तो यहां पर बिल इत्तेफ़ाक़ जिब्रील अलैहिस्सलाम के मुताल्लिक़ है ये आयत जो है। वनहनु अक़रबु इलैहि मिन हब्लिल वरीद इत्तिला तलक़ल मुतलक़ियान अनिल यमीन व अनिल शिमाल क़ईद, इसकी तफ़सीर कुरान की एक दूसरी आयत से होती है, कुरान की एक दूसरी आयत से होती है जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कहा है, وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ, ये किस बारे में है? इख्तिलाफ के वक्त, जानकारी के वक्त, मौत के वक्त एक इंसान की सिफत क्या होती है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस मंजर को बयान किया और क्या कहा, وَنَحْنُ أَقْرَبُ إِلَيْهِ مِنْكُمْ وَلَكِنْ لَا تُبْصِرُونَ, और ये आयत बिल इत्तेफाक फरिश्तों के बारे में, ये आयत बिल इत्तेफाक फरिश्तों के बारे में है। इसी तरह अगर दो आयतों को मिलाएं और इसका खुलासा निकालें तो ये आयत एक दूसरी आयत से इसका पूरा माना बिल्कुल वाज़ह हो जाता है। हम ये सबून अन्ना ला नस्मउ सिरहुम व नजवाहुम बला व रुसुलुना लदैहिम यक्तुबून, पहला जुमला अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने लिए कहा, हम ये सबून अन्ना ला नस्मउ सिरहुम व नजवाहुम, ये अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने बारे में कहा, आगे क्या कहा, बला व रुसुलुना लदैहिम यक्तुबून, ये हमारे फरिश्ते उनके पास बैठकर लिखते रहते हैं। तो खुलासा क्या निकला कि गिरामत कातिबीन ये हर शख्स के साथ मौजूद है और जो कुछ बंदा अमल करता है उसे नोट करते रहते हैं। आगे बढ़े والبعث من بعد الموت حق والبعث من بعد الموت حق, उसके बाद मुसन्निफ फरमाते हैं कि मरने के बाद हमें दोबारा उठाया जाएगा ये बरहक है। ईमान के छह अरकान हैं, उनमें से पांचवा रुकन क्या है, والبعث بعد الموت यौम आखिरत का जो मामला है तो इसमें अकीदे के बहुत सारे मसाइल शामिल, उनमें से एक मसला क्या है,
अल्बाको बादल मौत, उनमें से एक मसला ही है। बहुत सारे मसाइल पर चुके हैं अब तक, और भी तफसील वालिद है किताब सुन्नत के अंदर। उन मसाइल जैसे जैसे आदाब कब्र के बारे में हमने पढ़ा, कुल सलात के बारे में पढ़ा, मीजान के बारे में पढ़ा, हौज के बारे में पढ़ा, ये कयामत के मसाइल है ना, उनमें से एक मसला क्या है, अल्बाको बादल मौत का, मरने के बाद हमें दोबारा उठाया जाएगा। लेकिन ईमान के अरकान को जब अल्लाह के रसूल ने बयान किया तो उस रुकन को बयान करते हुए खुसूसी तौर पर जिस मसले का तज़किरा किया वो यही मसला है अल्बाक बादल मौत का, क्योंकि ये ईमान बिलियों के आखिर में सबसे बड़ी चीज यही है। अगर कोई किसी पर ईमान ना रखे तो बाकी चीजों पर ईमान रखेगा, अगर किसी का इस पर ही ईमान ना हो कि हमें दोबारा उठाया जाएगा तो वो सलात के बारे में, मीजान के बारे में, हौज़े कौसर के बारे में, जन्नत के बारे में, जहन्नम के बारे में, आज़ाबे क़ब्र के बारे में, इन चीजों के बारे में ईमान रख सकता है? जाहिर सी बात है कि इन चीजों के बारे में ईमान बदलते और नहीं रखेगा, अगर उसका ईमान ही ना हो कि हमें दोबारा उठाया जाएगा। चुनांचे कुफार के अलावा किसी ने इसका इनकार नहीं किया, कुफार ही है जो बाक बादल मौत का इनकार करते हैं, इसलिए अल्लाह ताला ने खुसूसी तौर पर इस चीज का तज़किरा किया है कुरान करीम के अंदर कई जगहों पर, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ईमान के अरकान को बयान करते हुए इसी जुज को हाईलाइट किया है और इसी जुज के साथ इस ईमान का नाम मौसूम किया गया है। पहला रुकन अलीमान बिल्ला, दूसरा रुकन अलीमान बिल मलाइका, और जब क़यामत के बारी आई तो क्या कहा, अलीमानो बिल बाके बादल मौत, के मौत के बाद दोबारा उठाया जाएगा, इस पर ईमान आना। चुनांचे अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुरान करीम के अंदर कुफार के मुताबिक बयान किया है कि वो इसका इनकार करते हैं, इसका इकरार नहीं करते। कई आयतों में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुफार के इस अकीदे का बयान किया है, मसलन सूरह काफ में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उनका अकीदा बयान करते हुए क्या कहा, अइज़ा मितना व कुन्ना तुराबा ज़ालिका रजउ बईद, जब हम मर जाएंगे, मिट्टी बन जाएंगे, सड़ गए जाएंगे, उसके बाद दोबारा उठाया जाएगा, ये तो बहुत दूर की कहानी है, ऐसा नहीं हो सकता, ये बहुत दूर की बात है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा उनके बारे में, ज़ामल लदीन कफरू अन युबअथू, इन कुफार का गुमान है कि ये दोबारा उठाए नहीं जाएंगे। लफ्ज़े ज़ाम जो है अरबी ज़बान में ये हमेशा बुरे माने के लिए आता है, यानी बुरा गुमान किसी का हो, आप नहीं पाएंगे कि लफ्ज़े ज़ाम का इस्तेमाल मदह के सियाक में आया हो, हमेशा इसका इस्तेमाल किस सियाक में होता है, अरबी में ज़ाम फासिद के बारे में, बुरे माने में, मज़म्मत के सियाक में इसका तज़किरा आता है। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुफार का अकीदा बयान करते हुए कुरान में क्या कहा, ज़ामल लदीन कफरू अल्लन युबअथू, कि कुफार का गुमान है दोबारा हमें उठाया नहीं जाएगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सख्ती के साथ इस बातिल अकीदे का रद्द करते हुए क्या कहा, कुल बला व रब्बी लतुबअथुन्ना, तीन तीन ताकीद, पहले बला कहा, कुल बला व रब्बी, और उसके बाद कसम खाया अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी ज़ात का, और फिर आगे लामे ताकीद के साथ लतुबअथुन्ना, तीन तीन ताकीद के साथ अल्लाह ने कहा कि यकीनन इसमें ज़र्रा बराबर भी कोई शक व शुबा नहीं है, तुम्हें यकीनन अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास पेश किया जाएगा, तुम यकीनन उठाए जाओगे, और जब उठाए जाओगे तो ऐसा नहीं कि सिर्फ उठाए जाओगे, फिर उसके बाद हिसाब और किताब होगा, तुम मलतुरब्बुन्नबी माअमिलतुम वदालिका अलल्लाह यसीर, और ये अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए कोई मुश्किल काम भी नहीं है, अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए ये निहायत ही आसान काम है। इसी तरह अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कुफार के ऊपर रद्द करते हुए क्या कहा, ثم انكم بعد ذلك لميتون ثم انكم يوم القيامه تبعثون, कि قیامت کے دن تم پھر دوبارہ اٹھائے جاؤ گے۔ تو اللہ رب العالمین نے قران کریم کے اندر بے شمار جگہوں پر اس عقیدے کو بیان کیا ہے اور کفار پر رد کیا ہے, بلکہ اگر کہا جائے کہ شاذ اور نادر بھی کوئی آپ کو ایسی سورہ قران میں مل جائے جس میں اس عقیدے کا تذکرہ نہ ہوا, یہ इस्लाम के बुनियादी अकायद में से है कि ये बंदा अकीदा रखे कि हमें मरने के बाद दोबारा उठाया जाएगा, अल्लाह के सामने पेशी होगी, अपने अमल का हिसाब देना होगा। अगर ये खत्म कर दिया जाए,
अगर ये खत्म कर दिया और कहा जाए कि नहीं कोई पेशी नहीं होगी, कोई हिसाब किताब नहीं होगा, दोबारा उठाने का मामला नहीं है, इस दुनिया में जो कुछ जिसने किया यहां मामला जैसे वो मर जाता है यही पूरा खत्म हो जाता है, तो क्या अगर हकीकत में यही मामला होता तो ये शरीयत नाजिल करने की कोई जरूरत थी? नेकी करने बुराइयों से बचने की कोई जरूरत थी? हर कोई अपनी मर्जी के मुताबिक जैसे चाहता करता। ये अकल भी इस बात का तकाजा करती है कि कोई ऐसा सिस्टम होना चाहिए कि जो कुछ हम इस दुनिया में कमाए हमें इसका अजर मिले, और ना एक बंदा जिंदगी भर अल्लाह की इबादत करे और उसे कुछ ना मिले तो जाहिर सी बात है उसके लिए खसारा। अकल इस बात को कबूल नहीं कर सकती अगर किसी के पास अकल सलीम हो कि कोई शख्स जिंदगी भर अच्छा अमल करता रहे और मौत के साथ ये पूरा सिस्टम खत्म हो जाए, उसके बाद उसके लिए कुछ ना हो। इसी तरह कोई जिंदगी भर दूसरों पर जुल्म सितम करता रहे ताकत के बल होते और मरने के साथ उसका मामला उसकी फाइल क्लोज हो जाए, उसके साथ और आगे कुछ ना हो, ये अकल कबूल नहीं कर सकती अगर किसी के पास अकल सलीम हो। ये पूरी दुनिया में आप कहीं पर चले जाए हर जगह पर एक अदालत है, कोर्ट है, कचहरी है, पूरा सिस्टम है या नहीं, चाहे वो कुर्बान का मुल्क हो चाहे मुसलमानों का हो, ये उन्होंने सिस्टम क्यों किया? और इसमें लाखों करोड़ों रोजाना खर्च करते हैं किस लिए? ताकि जालिम को सजा दी जाए और मजलूम को उसका हक दिया जाए, इसलिए ना ये सिस्टम लोगों ने बनाया हुआ है। तो जब ये अकल फैसला करती है, तकाजा करती है कि जालिम को सजा मिलनी चाहिए, हम देखते हैं अपनी आंखों से कि कितने जालिम जिंदगी पर जुल्म करते रहते हैं और इस दुनिया से रुख्सत हो जाते हैं, उन्हें सजा नहीं मिलती है, आखिरी सांस तक कोई सजा नहीं मिली, तो उसको कहां सजा मिली? तो जब आपने ये सिस्टम बनाया था, इतना खर्च किया था, तो आपका सिस्टम तो फेल हो गया। आपने सिस्टम क्यों बनाया था? कि जालिम को सजा दी जाए, मजलूम को हक दिया जाए। आपने या तो कोशिश ही नहीं की या कोशिश नहीं की तो कामयाब नहीं हो सके। जालिम जिंदगी पर जुल्म करता रहा और इस दुनिया से आन बान शान के साथ रुख्सत हो गया, तो क्या उसके साथ ये फाइल क्लोज हो जाए, उसके साथ कोई और आगे मामला ना हो? ये अकल कबूल नहीं कर सकती। हकीकत में अगर कहीं कहीं कोई जालिम बादशाह ना हो, बहुत ही आदिल हो, जज भी बहुत आदिल हो, इंसाफ भी करे, तो कितना इंसाफ कर सकता है? उतना ही कर सकता है जितना उसके पास पावर है, ताकत है, पावर से ज्यादा, ताकत से ज्यादा वो इंसाफ कर सकता है। एक अदालत में एक केस लाया गया कि एक शख्स ने एक शख्स का नाहक कत्ल कर दिया है, खून कर दिया है, अगर इंसाफ पसंद जज रहा तो क्या कहेगा कि इसको भी कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए, ठीक है। एक दूसरा केस लाया गया जिसमें एक शख्स ने 10 लोगों को नाहक कत्ल किया है, क्या दोनों का जुर्म बराबर है? आसमान और जमीन का फर्क है दोनों के जुर्म में। अब ये जज इंसाफ करना भी चाहे तो क्या 10 बार उसे कत्ल कर सकता है? एक बार कत्ल किया फिर उसे जिंदा करें, फिर दूसरे शख्स के बदले दोबारा कत्ल करें, फिर उसे जिंदा करें, फिर तीसरे शख्स के बदले तीसरी बार कत्ल करें, मुमकिन है उसके लिए? इंसान के पास ये पावर ही नहीं है। अगर करना भी चाहे तो उस हद तक वो इंसाफ कर सकता है जितना उसके पास पावर है, उससे ज्यादा उसके पास ताकत ही नहीं कि वो इंसाफ कर सके। लेकिन अल्लाह ताला के पास ये पावर है या नहीं है? तो अकल इस बात का तकाजा करती है कि एक अदालत ऐसी होनी चाहिए जिसमें हर शख्स को अपने किए हुए अमल का पूरा पूरा बदला मिले। और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसी का वादा किया है कि अल्लाह के पास एक ऐसी अदालत कायम होगी जिसमें जर्रे के बराबर भी अगर किसी ने नेक काम किया होगा उसे भी देखेगा, जर्रे के बराबर अगर बुरा किया होगा उसे भी देखेगा, पूरा पूरा इंसान को बदला दिया जाएगा। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत व इन्नमा, क्या कहा अल्लाह ताला ने, तुवफ़ौन उजूरकुम, तुवफ़ौन पूरा पूरा बदला दिया जाएगा, जर्रा बराबर किसी के साथ जुल्म नहीं होगा। तो ये अकल भी इस बात का तकाजा करता है, अगर ऐसा ना होता तो ये अमल होगा, ये शरीयत नाज़िल करना और अंबिया इकराम को भेजना ये अवश्य ही होता है, और अल्लाह रब्बुल आलमीन कोई अवश्य काम नहीं करते। इसलिए अल्लाह ताला ने क्या कहा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन अफ हसिबतुम अन्नमा खलकनाकुम अबथा वा अन्नकुम इलैना ला तुरजऊन, क्या तुम ये गुमान कर रहे हो कि मैंने ऐसे ही अवश्य के तौर पर तुम्हें पैदा कर दिया और तुम हमारे पास लौटाए नहीं जाओ तो तुम्हारा कोई हिसाब किताब नहीं होगा? अगर हकीकत में हिसाब किताब ना हो तो यह आबस काम होगा, और अल्लाह रब्बुल आलमीन को यह आबस काम
नहीं करते। इसलिए ये अकल का भी तकाजा है, शरीयत के तकाजे के साथ साथ कि हमें अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने पेश होना है। जिस तरह मरना यकीनी है, उसी तरह जर्रा बराबर भी उससे कमतर नहीं है, हमें अल्लाह के सामने उठाया जाना है, पेश होना है। और अल्लाह रब्बुल आलमीन के सामने कोई चीज मख्फी नहीं है। इसलिए ये अकीदा अगर किसी के दिल में रासिख हो जाए हकीकत में, तो उस शख्स की जिंदगी और एक ऐसा बंदा जिसके दिल में यह अकीदा यकीन के दर्जे तक ना पहुंचा हो, तो दोनों की जिंदगी बराबर हो सकती है। तो जिस शख्स के दिल में अलबाक बादल मौत का अकीदा जितना ज्यादा पुख्ता होगा, उसके अमल के अंदर उसका असर उसी तरह आपको दिखाई देगा। और यही वजह है कि सलफ सालिहीन की जिंदगी आप दूसरी तरफ पाते हैं और दूसरों की जिंदगी दूसरी तरह। फर्क की सबसे बड़ी वजह यही है, उनके यहां ईमान का दर्जा, यकीन का दर्जा इंतहाई आला था। जरूरत है कि हम इन आयात पर बार बार गौर करें और अपने दिल के अंदर यकीन पैदा करें कि हमें जो कुछ कर रहे हैं इसका बदला मिलना है। सब कुछ नोट हो रहा है, किरामत काबिल सब कुछ नोट कर रहे हैं। हम दुनिया की नजरों से छूट सकते हैं लेकिन अल्लाह रब्बुल आलमीन से छूट नहीं सकते, किरामत काबिल से बच नहीं सकते। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, बुराइयों से बचने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस इल्म को हमारे लिए आसान कर दे और हमारे लिए मीज़ान हसनात में इस तरह की मजलिसों को शुमार करे। आमीन। तक़ब्बल रब्बुल आलमीन व सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम। सुभानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।